राधे राधे। आज घर के बाहर से गुपचुप वाला गुजर रहा था, मैंने तुरंत ही गुपचुप खरीद लिया और मैंने सोचा ले जाके आज मम्मी और बुआ को सरप्राइज देता हूँ, क्योंकि बहुत दिन से खाने के लिए बोर रही थी। जैसे ही रखा भाई दोनों टूट पड़ी। बुआ ने तो इतना फास्ट खाना शुरू कर दिया कि गुपचुप ही अटक गया उनके गले में। वैसे भी मैं ठेले से गुपचुप खा के आ रहा हूँ, लेकिन मौका मिलते ही भुड़ुक से एक गुपचुप फिर से पेट में डाल दिया। मैं तो एक रूम में बंद कर दिया और मिस्त्री भाई लोग को बुला दिया, क्योंकि छत पे थोड़ा बहुत काम कराना था। ईंटा हमें छत से ही मिल गया। भाई हमारे छत का पानी जा रहा था, बस उसी को रोकने के लिए ईंटा और सीमेंट की मदद से टेम्पररी जाम करवा दिया। एक वारंटी का मोटर लेके थोड़ा बहस चल रहा था कंपनी के साथ। अगर कंपनी क्लेम नहीं देती है तो भाई हम अपने कस्टमर का ध्यान रखेंगे।